आप में हिम्मत है तो ये बताओ, इसे कट करने के बाद आलू निकलेगा या केक? जिनको लगता है इसके अंदर आलू निकलेगा वो लोग लाइक करके कमेंट में ए लिखे, और जिनको लगता है इसके अंदर केक है वो सब्सक्राइब करके कमेंट में सी लिखे। चलो काट कर देखते हैं किसका जवाब सही है। बड़े बड़े सेलिब्रिटी को सब लोग लाइक करते हैं। आज देखते हैं माँ के लिए कौन को लाइक करके सब्सक्राइब करके चैनल में कमेंट में ये वाला इमोजी सेंड करते हैं। दोस्तों ये तो केक निकला, जिसका जवाब सही था वो कमेंट कीजिए।